बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल चाल है जी। जैसे कि आपको पता है कि ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है और माशाल्लाह माशाल्लाह जो तोते हैं उन्होंने बच्चे मेरों ने निकाल लिए हैं। मैंने कहा कि आपको मैं बताऊं, ये जो सक्सेस है मुझे पूरे 1 साल बाद मिली है। मेरे तोते ने जो बच्चे हैं पूरे 1 साल बाद दिए हैं और आपको माशाल्लाह नज़र आ रहा होगा कि ये जो तोता है इन्होंने अभी तक बच्चे नहीं दिए। और ये जो तोता है इस तरह बैठा हुआ है, इसने जो है रेड आई के साथ मिलकर जो है वो बच्चे दे दिए हैं। मेरा इसका जो साथ की फ़ीमेल थी वो डेड हो चुकी है, मुझे बहुत अफसोस हुआ है, लेकिन मैंने ये मेहनत करना नहीं छोड़ी तोतों के लिए। और पूरे के पूरे 1 साल बाद माशाल्लाह मुझे जो है तोतों के बच्चे मिले हैं। और आज मैं आपको भी दिखाऊंगा कि मेरे जो पैरट्स हैं उनके जो बच्चे हैं वो कैसे निकले हैं, किस कलर में हैं। ये तो अभी मुझे भी नहीं पता चलेगा, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरे तोतों ने बच्चे निकाल लिए हैं और कौन कितने बच्चे निकाले हैं। और अभी तो एक तोती जो है विंडो पे बैठी हुई है, एक ने बच्चे निकाल लिए हैं। तो अब हम चलते हैं उसको देखते हैं कि बच्चे उसमें कैसे हैं, सेहतमंद हैं, उनके पेटों में दाना है कि नहीं है। में देखते हैं कि इस डब्बे में बच्चे हैं और अब हम देखते हैं कि वो बच्चे माशाल्लाह कैसे हैं और किस हिसाब में तोती ने रखे हुए हैं। तो अब हम इस तोती को उड़ाते हैं और क्योंकि ये तोती जो बहुत तेज़ भी है, और अब हम इसके बच्चे जो हैं वो पकड़ते हैं, निकालते हैं, देखते हैं किस तरह के हैं और किस कलर के हैं। लेकिन निकालने में मुझे डर लग रहा है क्योंकि मेरा फ़र्स्ट टाइम है। और माशाल्लाह माशाल्लाह ये आप देखें। और ये जो है पहला मेरा पैरट एक ये है, एक और भी है, वो भी ज़रा नज़र आए तो निकालूं, पता नहीं कहाँ गया हुआ। और दो थे, दूसरा वो मुझे नज़र नहीं आ रहा। मैंने कहा था चलो दोनों निकल आएंगे तो मैं आपको इकट्ठे दिखाऊंगा। और ये दूसरा भी है, लेकिन ये बहुत ही छोटा है और बहुत ज़्यादा ही ये इतना सा है कि पता नहीं चलता या आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह मियाँ जो है वो इनको दाना पानी खुद ही खाते रहते हैं। इनको अल्लाह की ज़ात ही है जो इनको बढ़ाएगी चलाएगी। और ये आपके सामने ही हैं और अल्लाह करे ये अब बढ़ फूल जाए। और अभी एक जो है इधर लाइट करो, अंदर एक अंडा पड़ा है, पता नहीं संडे में कुछ है कि नहीं है। मुझे तो ये अंडा ख़राब लग रहा है, लेकिन देखने में ये अंडा ख़राब ही है। ये हम अंडा उठा देंगे ताकि ये तोती जो है ये अपने बच्चों की परवरिश कर सके। तो ये अंडा मैंने उठा दिया है। माशाल्लाह ये बहुत छोटे से बच्चे हैं, मुझे ना ऐसे लग रहा है जैसे पता नहीं क्या चीज़ मेरे हाथ में है। और आप मेरे तोते के लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह करे ये बढ़ फूल जाएं। और बहुत ज़्यादा छोटे हैं क्योंकि इनका अंडा भी इतना सा होता है और इस अंडे से ये निकलते हैं, आपको नज़र आ ही रहे होंगे। तो ये आप देख लें कि ये पैरट्स के जो तोते हैं ना, वो वाइट वाला बहुत प्यारे हैं। और बस अब हम इनको वापस रख देते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है क्योंकि ये एक बोट की तरह, और इनके माँ बाप जो हैं वो चीख रहे हैं और मुझे ना अब इनको अंदर रखते हुए भी माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। और ये तो ऐसे है जैसे एक उंगली का होता है, और इसको तो मैं अब नहीं उठाऊंगा ना निकालूंगा। ये फ़र्स्ट एंड लास्ट टाइम मैंने निकाले हैं। और माशाल्लाह माशाल्लाह मैंने इनको अंदर रख दिया और इसका अंडा मैं अब नहीं रखूँगा क्योंकि ये जो दो बच्चे हैं ये माशाल्लाह पाल ले। और इस अंडे में मैंने लाइट में ऐसे करके देख लिया है कि इसके अंदर भी बच्चा बन रहा है, लेकिन इसमें थोड़ा सा भी बनना स्टार्ट हुआ है या अभी थोड़ा सा कमज़ोर है। लेकिन इसके अंदर से हमने अंडे निकाल लिए, बच्चे छोड़ दिए। अब चलते हैं दूसरी तरफ, जो कि तोती अभी बाहर नहीं आई। उस तोती को हम देखते हैं कि उस तोती ने क्या किया होगा और क्या सीन चल रहा है। इसके पास भी जो है वो अंडे तो हैं। अब इन अंडों में देखते हैं कुछ है कि नहीं है। ये भी अंडा खाली ही लग रहा है और ये भी अंडा खाली है। तो इसलिए हम फिर यही कह रहे हैं कि इनके अंडे उठा लें, लेकिन मैं कहता हूँ चल एक दफ़ा रख देते हैं। अगर अल्लाह ने चाहा तो इधर से भी बच्चे निकल आएंगे। दुआ तो मेरी यही है कि बच्चे निकल आएँ, और उधर से तो बच्चे निकल आए हैं तो इसलिए हमने छोड़ दिया उनको। ये जो देखें ये माशाल्लाह तोता जो है हमारे पे हमला करने का, इस जो पैरट है ये रेड आई की है, इसने माशाल्लाह मेरे ने पैरट ने बच्चे निकाले हैं। तो आप दुआ कीजिएगा हमारे लिए कि हमारा जो पैरट्स का काम है वो भी अब बड़े